मूवीज में दिखाए गए साउंड इफेक्ट्स को कैसे रिकॉर्ड किया जाता है, आइए जानते हैं। उसे देखने से पहले अपनी माँ की लंबी उम्र के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। सबसे पहले मूवीज में चलने वाले घोड़े की आवाज को कुछ इस तरह से बनाया जाता है। मिट्टी में घास रखकर उसे पत्थरों से मारते हैं। नेक्स्ट, मूवीज में जब ड्रैगन उड़ता है तो उसके पैरों की आवाज कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नेक्स्ट, मूवीज में हड्डियां टूटने की आवाज को शिमला मिर्च की मदद से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है।